अब हमारे बच्चे सोने की स्थिति में, नींदी पूरी करने के लिए अब उनकी आंखें दिखाई दे रही हैं। मुनमुन को खूब नींद आ रही है, पर मुन्ना की आंखें सतर्क। सो जा मुनमुन, सो जा बेटा। मुन्ना, अरे अरे अरे, मुनमुन को आई नींदी। उनको उनको बहुत तेज नींदी आ रही है, बट मुन्ना जागा हुआ है। मुनमुन लड़कने वाली है, मुन्ना जागा हुआ है। सो जा मुनमुन बेटा।